सो वेलकम बैक टू माय नेक्स्ट पार्ट। अभी हम बैरिंग ले आए हैं, क्रिंग में बैरिंग डलवा के ले आए हैं। अभी जो है इंजन फिट करेंगे। हमारी वीडियो एंड तक वॉच करें और लाइक और सब्सक्राइब भी करें।
तो गाइस अभी ऑयल डाल के स्टार्ट करके आपको इसका साउंड सुनाते हैं। तो अभी ये देखें स्टार्ट कर दिया बाइक, साउंड आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल 0 मीटर हो गया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी करें, शुक्रिया।